अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को खैरियत से होंगे। मैं हूं सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एल व्यू पॉइंट के अंदर खुश आमदीद और एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। और अभी यहां पर मतलब ये है कि माशाल्लाह से क्वालिटी गोदाम के अंदर ये एक मतलब ना गोदाम है। इनका नंबर वगैरह मैं पूछ लूँगा, गोदाम नंबर कौन सा है। तो ये यार यहाँ पर चीज़ें देखें कितनी प्यारी प्यारी चीज़ें पड़ी हुई है, ज़बरदस्त इनके पास ये है कि चीज़ें इनके पास कलेक्शन यहाँ पर ये मौजूद है। अच्छा, ये पैनासोनिक का है, ये देख लें, मेड इन जापान है, पैनासोनिक का साइज़ देख लें कितना बड़ा साइज़ है, ये देख लें। अब ये साइज़ तो है बड़ा, लेकिन अब ये चीज़ पता नहीं क्या है, मुझे ये चीज़ समझ में। अच्छा, फ्रीज है, ये भी देखेंगे कितना प्यारा फ्रीज है। मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा था कि ये है क्या चीज़। ये देखें, अंदर से मैंने खोल के दिखाया, बहुत प्यारा इम्पोर्टेड है, पैनासोनिक मेड इन जापान है। तो इस तरह यहाँ पर मतलब ये है कि सारी की सारी चीज़ें मैं आपको दिखा सकूँगा। और उसके बाद जितना हो सकेगा ये है कि मेरी कोशिश रहती है कि मैं मतलब ना है एक आइडिया के तौर के ऊपर ये है कि उनका मतलब ना है रेट वगैरह मैं पूछ सकूँ। तो ये है कि यहाँ पर ये मोटर वगैरह, जनरेटर वगैरह आपको मिल जाएंगे। ये देख लें, जनरेटर वगैरह यहाँ पर ये है कि मिल जाएंगे। और ये है कि यहाँ पर ये मतलब ना है पानी की जो चाहिए वो जो मोटर वगैरह होती है वो भी मोटर यहाँ पर मिल जाएगी। कुछ केटल का सामान है वो मिल जाएगा। और यहाँ पर ये है कि ये मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर ये माशाल्लाह से ये देखें कितना प्यारा प्यारा यहाँ पर ये वो पड़ा हुआ है, ये देखें, देखा आपने, बहुत ही प्यारा। अच्छा, ये है, ये मतलब ना है ये भी फ्रीज है। और ये इसका साइज़ देख लें, ये देख लें, पूरे कैमरे के अंदर आ रहा है इसका साइज़, ये भी देख लें कितना प्यारा लग रहा है। डू नॉट प्लेग दिस वेंट, ठीक हो गया। अच्छा, तो ये है कि यहाँ पर मतलब ना है कुछ ये है कि बच्चों के मिक्स का आइटम यहाँ पर मतलब नहीं, यानी साइड के ऊपर मिक्स का आइटम आपको मिलेगा कुछ। अच्छा, यहाँ पर ये है कि ये जो इलेक्ट्रिक जो चूल्हे वगैरह हैं वो मिल जाएंगे। तो अंकल, ये इलेक्ट्रिक चूल्हा कितने का है? ये 10,000 रुपये का। ये चूल्हा ही है ना, इलेक्ट्रिक चूल्हा है? अच्छा, हॉट प्लेट है ये, इलेक्ट्रिक मतलब ये है कि हॉट प्लेट है। ये 10,000 रुपये की है कि बताइए। अच्छा, ये आपका जो गोदाम है इसका नंबर क्या आएगा? A5 मतलब ना है जब भी कभी क्वालिटी गोदाम जो शेरशाह के अंदर कभी भी आप आएंगे तो क्वालिटी गोदाम के अंदर A5 के नाम से मतलब ये है कि ये गोदाम है। यहाँ पर आपको ये है कि ये चीज़ें मिलेंगी जो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ठीक हो गया। तो ये है कि ये मतलब ना है आइटम यहाँ पर मतलब ये है कि यहाँ पर बहुत सारा ये हॉट प्लेट मतलब ये देख लें, इनका कलेक्शन देख लें, माशाल्लाह से बहुत सारी मतलब ये है कि इनके पर ये है कि मौजूद है। तो ये है कि यहाँ पर ये वाला जो आइटम है ये मैंने आपको यहाँ पर ये दिखाया किया। तो अभी हम यहाँ से ये भाई से पूछते हैं, भाई ये छोटा ओवन पड़ा हुआ है, ये कितने का है? अच्छा, ये इनके यूज़ का है आइटम है। तो इसी तरह यहाँ पर ये जूसर मशीनों की मतलब यहाँ पर ये वो पड़ी हुई हैं, पंखे वगैरह को तो मिल जाएंगे, कर जाएंगे। और ये चीज़ें यहाँ पर ये चीज़ है, ये पता नहीं क्या चीज़ है, ये समझ में नहीं आ रही है। जब इस गोदाम के अंदर जब आप आएंगे तो आपको बहुत सारा कुछ ऐसा आइटम मिलेगा जो आपने कभी देखा भी नहीं होगा शेरशाह के अंदर किसी भी साइड के ऊपर। लेकिन ये जिस जगह पे अभी हम खड़े हुए हैं तो ये है क्वालिटी गोदाम A5 मतलब ये है कि इसके ऊपर अभी हम यहाँ पर मौजूद हैं, ठीक है। ये मतलब बड़े बड़ी ये जो मोटर हैं, जो ये वो जो पानी की जो ये मोटर वगैरह होती हैं करते हैं, तो ये वो हैं, ठीक हो गया। यहाँ पर ये है कि ये सारा का सारा सामान है। और ये क्या है भाई, ये बूफर का वो है, ये हम भाई से पूछ लेना। भाई ये कितने का है? कितने का? 3500 रुपये का ये है। ये बूफर का मतलब वो जो कान में जो लगाते हैं करते हैं, तो ये है, ये 3500 रुपये का है। अच्छा, डब्बा वगैरह सारा का सारा इसके साथ है। गेमिंग है, हैंडसेट लिखा हुआ है इसके ऊपर। तो ये गेमिंग जो गेम वगैरह जो खेलते हैं जो हजरात हैं, तो वो मतलब उनके लिहाज से बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक हो गया। यहाँ पर ये है कि ये डेटा केबल वगैरह आपको मिल जाएंगे, ठीक हो गया। और इस तरह हाँ, यहाँ पर ये सोनी के ये है कि कुछ ये कवर वगैरह हैं, ये मिल जाएंगे। ये देखें, ये चार्जिंग वगैरह है, ये चार्जर वगैरह यहाँ से करते हैं। इनका कनेक्शन ये है कि ये कहाँ से हुआ, बहुत ही अच्छा सिस्टम है यार, ज़बरदस्त सिस्टम है। ये देखा आपने, बहुत ही प्यारी प्यारी चीज़ें पड़ी हुई हैं यहाँ पर। अब ये अगर मैं इनका नंबर है तो वो ना मैं नंबर चला दूँगा, आपने सिर्फ और सिर्फ इनका स्क्रीनशॉट लेके कोई सी भी चीज़ आपको चाहिए हो, कोई सी भी चीज़ समझ में आए आपको, आपने स्क्रीनशॉट लेके इनको खाली व्हाट्सएप के ऊपर सेंड कर देना है। और उसके बाद इनसे रेट के बारे में आपने बातचीत कर लेनी है, ठीक हो गया। तो अभी हम इनसे भाई से पूछते हैं इनका मतलब ना है रेट। भाई ये अच्छा, ये क्या चीज़ है भाई, ये क्या चीज़ है? स्केल है। अच्छा, ये वाले हैं, ये स्केल है।
गिर ही नहीं जाए यार, कोई चीज़ ऐसे नहीं हो को कोई चीज़ का नुकसान नहीं हो रहा। चाहिए ये पन्नी पैक है यार, बिल्कुल न्यू है, ये तो डब्बा पैक है, ये तो बिल्कुल न्यू है। इसको हम खाली वैसे ही मैं आपको चेक करवाऊँगा। ये देखें। अच्छा ये वेट मतलब ये है कि उसका वो करने का, वेट चेक करने का है ना अंकल, वेट चेक करने का ये स्केल यहाँ पर पड़े हुए हैं। इसकी क्या प्राइस हो गया अंकल? 3500 बस, ज़बरदस्त हो गया। देखें ये स्केलों की मतलब ये है कि कलेक्शन बहुत सारा पड़ी है। अंकल आपका नाम बताइए? हुसैन भाई इनका नाम है। और व्हाट्सअप नंबर आपका बताइए? 0300 8233 107। और ये क्वालिटी गोदाम नंबर A5। तो ये इनका व्हाट्सअप नंबर है, हुसैन भाई इनके नाम है। तो ये है कि ये मैंने नंबर मतलब ना स्क्रीन के ऊपर चला दिया। आप इनसे बिला झिझक इनसे मतलब ये है कि रब्ता कर सकते हैं। रेट बिल्कुल मुनासिब है, चीपेस्ट प्राइस है, बिल्कुल डब्बा पे। कभी हमने वो जो मतलब एक चीज़ ये प्लेटें वगैरह चेक करवाई है बहुत है। तो मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।